अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल चाल है। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। नवीद ऑटोमोटिव स्पेशलिस्ट में आप सबको वेलकम कहता हूँ। मेरे पास गाड़ी आई है किया पिकांटो। इसमें जो मसला आ रहा है वो है आवाज़ का। स्टीयरिंग को मूव करते हैं तो एक आवाज़ सी आती है सकते हैं। जैसे ये स्टीयरिंग को राइट और लेफ़्ट करने से ये जो आवाज़ आ रही है, ये स्टीयरिंग रैक असम्बली के अंदर है। अब हम रैक असम्बली को खोलेंगे और चेक करेंगे कि ये आवाज़ किस चीज़ की है। सबसे पहले इसकी हम एंड खोलेंगे, फिर जेड लिंक, ये जेड लिंक और टायर रॉड हमारे खुल चुके हैं। अब हम गाड़ी को लिफ्ट अप करेंगे। सबसे पहले इसके बॉल जॉइंट खोलेंगे, साथ में रेयर माउंटिंग। बस खोल दो, निकालो पैर, खोल निकालो, बस खींच दबा। जो हमारे बॉल जॉइंट खुल गए हैं और अब हम रेयर माउंटिंग खोलेंगे। उसके बाद आप फ्रेम के बॉल हाँ, चलो चेक कर दे। ये आगे इसका स्टीयरिंग रैक असम्बली। अब हम इसको ओवरऑलिंग करेंगे और आपको बताएंगे कि किस चीज़ में मसला है इसके। जो दोस्त मेरी ये वीडियो देख रहे हैं उनसे दरख्वास्त है कि मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि हमारी और भी आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सकें। जी फ्रेंड, ये है इसका एडजस्टर जो कि इसके अंदर बुश लगा होता है। उसको ये आप टाइट और लूज़ कर सकते हैं। अगर बुश में थोड़ी बहुत प्ले हो तो इसको थोड़ा सा टाइट कर दें तो वो प्ले ख़त्म हो जाती है। इसके अंदर एक स्प्रिंग और वॉशलें होती हैं। अब हम इसकी शाफ्ट निकालेंगे। इस जॉक के अंदर एक बैरिंग लगा होता है, ये आप देख सकते हैं। ये बैरिंग के अंदर रड़क है जिसकी वजह से आवाज़ आ रही है। आवाज़ आने की जो वजह है वो ग्रीस नहीं है इसके अंदर बिल्कुल भी। ये आप देख सकते हैं बैरिंग ये बिल्कुल खुशक पड़ा है। अब हम इसको साफ़ करके दोबारा से ग्रीसिंग करेंगे। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, बराए मेहरबानी वो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन पर क्लिक कर दें। ये देखें स्टीयरिंग बिल्कुल खुशक खुशक चल रहा है बिल्कुल। हम इसकी सफाई करके दोबारा से इसको ग्रीसिंग करेंगे। जी, सफाई होने के बाद हम इसको हाई टेम्परेचर ग्रीस जो हम स्पेशली स्टीयरिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं, ये हाई टेम्परेचर ग्रीस है। जी, ये इसका जोग है जो हमने आपको दिखाया था कि इसके अंदर बिल्कुल ग्रीस नहीं थी, जिसकी वजह से स्टीयरिंग को राइट और लेफ़्ट करने से आवाज़ आ रही थी। जी, बैरिंग अच्छी तरह ग्रीस हो गया है तो हम इसको फिटिंग करेंगे।
बुश को उतना टाइट करना है कि इसके अंदर प्ले भी ना हो और टाइट भी ना हो। बुश को टाइट करने के बाद इसको घुमा के चेक करें कि ये बिल्कुल फ्री हो, टाइट ना हो। और साथ ही ग्रीसिंग करके हम इसकी साइडें फिट करेंगे, बूट लगाएंगे, स्टीयरिंग बूट। उसके साथ रैक एंड को भी ग्रीस करेंगे और साथ ही बूट को फिट कर देंगे। बूट लगाने के बाद स्टीयरिंग को राइट लेफ़्ट थोड़ा काट लें क्लिप टाइट करने से पहले, ताकि जो उसके अंदर एयर है वो निकल जाए। जी ये हमारे स्टीयरिंग की फिटिंग हो चुकी है। अब हम इसको सब फ्रेम के साथ फिट करेंगे। यहाँ पे स्टीयरिंग के ऊपर एक कवर आता है ताकि स्टीयरिंग के अंदर पानी ना जाए, और इस कवर को बचाने के लिए हीट प्लेट लगी होती है। स्टीयरिंग रैक हमारा सब फ्रेम के साथ फिट हो चुका है। इसको गाड़ी के साथ फिक्स करेंगे। जी फ्रेंड, हमारी कंप्लीट फिटिंग हो चुकी है। सब फ्रेम फिक्स हो चुका है। रॉड एंड जैगलिंग के टाइट हो चुकी है। अब हम इसके व्हील लगाएंगे। गाड़ी की हमारी फिटिंग हो चुकी है। अब हम इसकी इंटरमीडिएट शाफ्ट लगाएंगे। अब बस जी फ्रेंड्स, अभी हमने ये काम कंप्लीट कर लिया। अभी जो पहले शुरू में आपको एक आवाज़ आ रही थी वो आप चेक कर सकते हैं, तो वो आवाज़ ख़त्म हो चुकी है। अभी इसके बाद हम अलाइनमेंट करेंगे। आज हम आपको दिखाएंगे कि कंप्यूटराइज 3D अलाइनमेंट कैसे की जाती है। ये व्हील सेंसर हैं जो कि सामने लगे कैमरे को सेंस करते हैं। लेफ़्ट साइड पे हैं सीनियर टेक्नीशियन मेहताब, दूसरी साइड पे राइट साइड पे है वहीद गोरिल्ला। ये जो सेंसर हैं ये सामने ये लगे हुए कैमरों को सेंस करते हैं। उसके बाद आपने यहाँ पे गाड़ी सेलेक्ट करनी है। मेरे पास है किया पिकांटो, उसको सेलेक्ट किया और यहाँ पे ग्रीन बटन स्टार्ट पे क्लिक किया। ये आप सामने देख सकते हैं ब्लैक बॉक्स के अंदर सेंसर्स आपको नज़र आ रहे होंगे। ये चारों सेंसर ब्लैक बॉक्स के अंदर होने चाहिए। उसके बाद हमारा अगला स्टेप है कंपनसेशन का।
कंपनसेशन में सबसे पहले ये जो आपको ग्रीन तीर नज़र आ रहा है, सबसे पहले इसको पीछे करेंगे। पीछे करने के बाद इसको चेक करेंगे, वो आगे का साइन दे रहा है तो इसको अब दोबारा आगे करेंगे। उसके साथ ही ये हमारा ये वाला स्टेप कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट स्टेप है हमारा स्टीयरिंग व्हील का, जिसको हमने पहले राइट टर्न करना है, उसके बाद लेफ़्ट टर्न करना है। सबसे पहले गाड़ी को स्टार्ट करना है, उसके साथ ही इसको स्टीयरिंग को राइट टर्न, उसके बाद लेफ़्ट टर्न। अब इसको बिल्कुल इक्वल सीधा रख के इसको लॉक कर दें स्टीयरिंग को। स्टीयरिंग को लॉक करने के लिए इसकी स्पेशल एसएसटी होती है। स्टीयरिंग भी लेवल है और इसको डन कर दें। उसके बाद ये गाड़ी की अलाइनमेंट आ गई है। किया पिकांटो में सिर्फ फ्रंट की है, रेयर की नहीं है। और किया पिकांटो में सिर्फ टो है, कैमर नहीं है। कैमर इसके फिक्स आते हैं। जी जी, हमारी अलाइनमेंट कंप्लीट हो गया 0.05 पे। ना इसका हम कैमरा एडजस्ट कर सकते हैं और ना ही इसमें कास्टर है, ठीक है। और टो है, टो हमारी ओके हो गई है और ये गाड़ी हमारी क्लियर हो चुकी है। वीडियो के हवाले से किसी दोस्त का कोई सवाल है तो वो कमेंट में बता सकते हैं। अगर आपको हमारी ये सर्विस अच्छी लगी, आप हमारी वर्कशॉप पे विज़िट कर सकते हैं, किया मेट्रोपोलिस I9 में। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी, हम लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। और इस तरह की टेक्निकल वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिए। अल्लाह हाफ़िज़।